हेलो फिजीवीज, विंटर का टाइम है और बहुत से बच्चों को ना ड्राई कॉफ हो रहा है। सो बच्चे हो या बड़े, उनके लिए लाई हूँ एक छोटी सी होम रेमेडी। मैंने 1 कप मिल्क में थोड़ा सा ऐड कर दिया है कार्डमम पाउडर। आप चाहो तो सीड्स को ऐसे ही क्रश करके डाल दो डायरेक्ट, और फ्लेम को ना एकदम लो रखिएगा। थोड़ा सा इसको अच्छे से स्टर करते जाना है हमें। आप चाहो तो इसमें जिंजर भी ग्रेट करके ऐड कर सकते हो, बट एकदम से अदरक इलायची सब कुछ बच्चा शायद एक्सेप्ट ना करे, तो 1-1 करके आप ट्राई करो। मैंने तो आज सिर्फ इलायची ऐड की है। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इम्यूनिटी भी बूस्ट करती है इलायची। ये एक बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है और इसको पीने के बाद ना बच्चे का थोड़ा सा कफ कम होगा, आपको दवाई देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप देखिए, इसको ना मैं कार्डमम पाउडर स्टोर करके ही रखती हूँ ताकि कभी भी यूज़ कर सकूँ। एक परफेक्ट बॉयल आने के बाद मैंने स्ट्रेन करके इसको कर दिया था सर्व। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर फॉर मोर सच रेसिपीज़। बाय बाय।